हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज का वीडियो उन लोगों के लिए बहुत खास होने वाला है जो अपने बच्चों के मुस्तकबिल को लेकर काफ़ी परेशान रहते हैं। बहुत से पेरेंट्स ऐसे हैं जो पढ़े लिखे नहीं हैं या इंग्लिश वीक होने की वजह से या प्रोनाउंसिएशन सही ना होने के कारण अपने बच्चों को नहीं पढ़ा पाते हैं। इसके अलावा कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो पढ़ना चाहते हैं, एजुकेशन हासिल करना चाहते हैं, बट किसी रीज़न से वो सही एजुकेशन नहीं ले पाते हैं। तो मेरा ये प्रयास है इस चैनल के ज़रिए मैं उन लोगों तक एजुकेशन पहुंचा सकूं। तो आज मैं बात करने वाली हूँ शॉर्ट साउंड ऑफ वोवेल ए के बारे में। ए साउंड वर्ड्स आज इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं। तो चलिए अपनी वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। HAT हैट, HAT हैट। क्या पढ़ेंगे इसे? हैट। हैट मीन्स टोपी। नेक्स्ट है CAT कैट, CAT कैट। कैट, कैट मीन्स बिल्ली। प्रोनाउंसिएशन पे आपको बहुत ज़्यादा ध्यान देना है। नेक्स्ट है FAN फैन, FAN फैन। फैन मीन्स पंखा। नेक्स्ट है MAN मैन, MAN मैन। मैन मीन्स आदमी। वीडियो में लास्ट तक ज़रूर बने रहना है। नेक्स्ट है JAM जैम, जैम। प्रोनाउंसिएशन पर ध्यान दें। जैम, जैम मीन्स मुरब्बा। आप मेरे साथ साथ भी इसे रिवीजन कर सकते हैं, याद कर सकते हैं। नेक्स्ट है BAG बैग, BAG बैग। बैग मीन्स बस्ता, बैग मीन्स बस्ता। नेक्स्ट है CAP कैप, CAP कैप। कैप मीन्स कैप, कैप मीन्स कैप। TAP टैप, TAP टैप। टैप मीन्स टंकी। नेक्स्ट है इसमें हम मिलाकर पढ़ेंगे AD। AD का हमें यूज़ करना है सभी वर्ड्स के साथ में। BAD बैड, LAD लैड, SAD सैड। बैड, लैड, सैड। इसमें हम यूज़ करेंगे AG। BAG बैग, RAG रैग, TAG टैग। बैग, रैग, टैग। नेक्स्ट है इसमें हम यूज़ करेंगे AM का। DAM डैम, JAM जैम, RAM रैम। डैम, जैम, रैम। प्रोनाउंसिएशन को बहुत ध्यान से देखना है आपको। नेक्स्ट है इसमें हम बात करेंगे AN की। AN लगा करके हम वर्ड्स बनाएंगे। CAN कैन, FAN फैन, PAN पैन। कैन, फैन, पैन। यहाँ हम यूज़ करेंगे AP। AP लगा करके हम वर्ड बनाएंगे। CAP कैप, MAP मैप, TAP टैप। कैप, मैप, टैप। यहाँ हम यूज़ करने वाले हैं AT का। AT लगा करके हम वर्ड बनाएंगे। CAT कैट, HAT हैट, MAT मैट। कैट, हैट, मैट। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर एंड कमेंट ज़रूर करें। नेक्स्ट है इसमें AX लगा करके हम वर्ड्स बनाएंगे। MAX मैक्स, TAX टैक्स, WAX वैक्स, मैक्स, टैक्स, वैक्स। यहाँ हम यूज़ करेंगे AR। AR लगाकर वर्ड्स बनाएंगे। BAR बार, FAR फॉर, TAR टर। बर्ड, फर, टर।
यहाँ हम यूज़ करेंगे ALL, BALL बाल, CALL काल, FALL फॉल,